पूरी तरीक़ा से। ये एलंकी सेट रहेगा, छोटे वाला सेट है जो आप देख रहे हैं। अभी मैं आपको दिखा के इसमें ये चाबियाँ हैं जो इसको फ्लाइट बोलते हैं। इसमें आप देख रहे हैं, इसमें देखते हैं क्या होता है। इसमें पाना ले हैं, देख रहे हैं आप, पाना है काफ़ी सारे हैं, छोटे छोटे बड़े बड़े भी। ये चाबियाँ हैं आप देख रहे हैं, और पेचकस भी हैं। जी पेचकस हैं आप देख रहे हैं, पेचकस सुम्बी और रेंच। जी गोटियाँ हैं, लॉन्ग गोटी, और इसमें 2 चाबियाँ जो टूटा हुआ मिला है आप देख रहे हैं। जी टियाँ हैं जो टी बोलते हैं आप, एलंकी है और प्लास है। जी रैचिट है, प्लास है, हथौड़ी है, एलंकी सेट है। मैं आपको पूरे टूल दिखाता हूँ अपने। इसमें देखो चाबियाँ हैं और ये सारी चीज़ें हैं।